अगर तुम्हारा फेवरेट जानवर बड़ा और भारी है तो तैयार हो जाओ मजे के लिए। चलो खोजते हैं। सबसे पहले जमीन के दानव हाथी। ये शानदार जीव 12,000 पाउंड तक भारी हो सकते हैं। सोचो एक स्कूल बस को उठाना कितना भारी। अब हम बात करते हैं नीलगाय की। इंडियन सबकॉन्टिनेंट में पाया जाने वाला ये बड़ा लड़का 660 पाउंड तक भारी हो सकता है, यानी 7 बच्चों को उठाने जितना। मेहनती गधे को भी मत भूलो, ये मजबूत जानवर हैरानी से भारी होते हैं, खासकर वो जो बड़े बोझ उठाते हैं। कुछ तो 570 पाउंड तक के हो सकते हैं। फिर आते हैं कछुए। अपने भारी सुरक्षात्मक कवच के साथ कुछ कछुए ऐसे लगते हैं जैसे पत्थरों से भरा बैग उठाए घूम रहे हैं।